इसके लिए हम बनाएंगे एक बहुत ही मज़ेदार हरी चटनी। तो उसके लिए हमें चाहिए होगा हरा धनिया। इसे मैंने रफली चॉप कर लिया है और ये करीब 1 से 1.5 कप होगा। इसमें हम डालेंगे 3 लहसुन की कलियाँ, 1 से 2 हरी मिर्ची जितनी आपको अपनी चटनी को तीखा करना हो, नींबू का रस और नमक। तो आइए अब हम चटनी पीसते हैं। इसके लिए मैं अपना ये चटनी वाला जार लूँगी और इसमें हम डाल देंगे ये कटा हुआ हरा धनिया, लहसुन, हरी मिर्च, टेस्ट के अकॉर्डिंग सॉल्ट, और इसमें डाल देंगे हम ये नींबू का रस। तो नींबू का रस निकालते समय आप बीजे हटा दें इसमें से। ये देखिए मुझे एक बीजा दिख रहा है या दो, मैं इनको हटा दूंगी। और अब हम इस चटनी को पीस लेंगे। ये देखिए चटनी बनकर बिल्कुल तैयार है। और अब मैं आपको बताऊंगी कि हमें एग पकौड़े बनाने के लिए क्या क्या सामान चाहिए होगा। बैटर बनाने के लिए हम सबसे पहले ये बेसन लेंगे। इसमें डालेंगे हम ज़ीरा और अजवाइन, महीन कटी हरी धनिया, हल्दी पाउडर, लाल मिर्ची पाउडर, महीन कटी हरी मिर्चें, दरदरा किया हुआ धनिया, बेकिंग सोडा या बेकिंग पाउडर, कटे हुए प्याज, और इसमें डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग सॉल्ट। इन सभी चीज़ों को हम पहले ड्राई मिक्स करेंगे। ये बैटर आप कोई भी पकौड़े बनाने के लिए यूज़ कर सकते हैं। आप इससे आलू के पकौड़े बना सकते हैं, आप इससे चिकन पकौड़े बना सकते हैं। तो ये देखिए अब अच्छे से ये मिक्स हो चुका है। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे और इसका एक थिक बैटर बनाएंगे। तो ये देखिए हमें बैटर की कंसिस्टेंसी करीब इतनी रखनी होगी। तो ये काफ़ी थिक है और अब हम इसको बहुत अच्छे से बीट करेंगे। तो बैटर को जितना आप अच्छे से बीट करेंगे उसमें अच्छे से एयर बबल्स ट्रैप हो जाएंगे और हमारे पकौड़े क्रिस्प और अच्छे से फूले हुए बनेंगे। मैंने इस बैटर को करीब 2 मिनट तक फेंट लिया है और ये अब अच्छा से फ्लफ़ी हो चुका है। और आइए अब हम अंडों को चॉप करेंगे। और अब हम ये अंडा लेंगे और इसको इस तरह से गोल गोल काट लेंगे। तो ये देखिए हमारे अंडे अब चॉप होकर तैयार हैं। और अब हम अपना बैटर लेंगे और अंडे को लेंगे और इस तरह से अंडे को चारों तरफ से अच्छे से बैटर से डिप करेंगे। तो यहाँ ध्यान रखिएगा कि अंडा बैटर में बहुत अच्छे से कोट हो जाए। ये देखिए कुछ इस तरह से। और आइए अब हम इसको फ्राई करेंगे। यहाँ मैंने तेल को मीडियम हाई फ्लेम पर गर्म किया है और अब हम अपने पकौड़े इसमें डालेंगे। इनके ऊपर इस तरह से हल्का सा तेल डालेंगे और इनको पलट लेंगे। ये देखिए पकौड़े बनकर बिल्कुल तैयार है। हम इनको निकाल लेंगे। आप इनको ज़रूर ट्राई करिएगा एंड आई होप यू लाइक देम।